आपके पास वन प्लस नॉट CE4 है, CE4 लाइट है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। आपके पास कोई भी एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन अगर है, उसको आप यहाँ पे कनेक्ट करना चाहते हैं अपने फ़ोन में, तो इसके लिए आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग पे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, आपको स्क्रॉल करना है, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा मोर का। मोर पे जाना है, डिफ़ॉल्ट डिवाइस पे क्लिक कर लेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये आपका इस पे सेलेक्टेड रहता है, डिफ़ॉल्ट दिस डिवाइस पे, यानी कि जो आपका फ़ोन है इसके माइक्रोफ़ोन से साउंड आपका रिकॉर्ड होगा। आपको एक्सटर्नल डिवाइस सेलेक्ट कर लेना है ताकि अगर आप कोई एक्सटर्नल डिवाइस लगाएंगे उसका साउंड रिकॉर्ड हो, ठीक है। अगर नहीं होगा तो ये ऑटोमेटिकली आपका डिवाइस के माइक्रोफ़ोन से रिकॉर्ड करेगा। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब माइक्रोफ़ोन की सेटिंग तो हो गई है, इसके बाद एक दो सेटिंग और रह जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे जाएंगे डायलर पे, थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का। यहाँ पे आप नॉइस रिडक्शन को ऑन कर देंगे ताकि कोई भी कॉलिंग के दौरान या रिकॉर्डिंग के दौरान नॉइस प्रॉब्लम हो रिकॉर्डिंग के टाइम पे, तो वो आपका बैकग्राउंड नॉइस रिडक्शन हो जाए, कोई बाहरी साउंड नहीं आएगा, ठीक है, इसको ऑन करने से। तो ऐसे करके आप यहाँ पे ऑन कर लेंगे। ये कॉलिंग के लिए हो गया। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।